तुम सोच सकती हो शफक, जैन दूसरी शादी कर रहा है। आई जस्ट कांट बिलीव इट। तेरी रोना बंद करो मेरी जान। कैसे नहीं रो, उसने मुझे इतना हर्ट किया है और अब वो दूसरी शादी कर रहा है कितनी आसानी से। मैं तुम्हारी फीलिंग्स को समझ सकती हूँ। नहीं, मेरी फीलिंग्स कोई नहीं समझ सकता, तुम भी नहीं। सिर्फ और सिर्फ जैन की वजह से मैं मां बनने से महरूम हो गई। उसने मेरे साथ ये सब सुलूक किया और अब उसे बच्चा चाहिए, हवेली के लिए वारिस। वो इतना सेल्फिश था, मैं जानती थी, लेकिन इतना ज्यादा इनसेंसिटिव मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। तुम जानती हो जैन अली किससे शादी कर रहे हैं? नहीं, और मुझे जानना भी नहीं। मेरी बला से वो जहन्नुम में जाए, आई डोंट केयर। जैन अली की शादी मुझसे हो रही है। क्या तुम सैन से शादी कर रही हो? हाउ कुड यू डू दिस? तेरीन, तुम्हारे कॉन्फिडेंस और हौसले की तो दाद देनी चाहिए। तुमने मुझे इसलिए फोन किया ताकि तुम मुझे ये बता सको। बगैर सोचे कि मैं कैसा फील करूंगी। नहीं नहीं तेरीन, मैं तो सिर्फ इसलिए। ओह प्लीज जस्ट शट अप। मुझे तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुननी। मैंने तुम्हें तुम्हें पहचानने में कितनी देर लगा दी। हवेली वाले सब ऐसे ही होते, बिल्कुल सेल्फिश, सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। मेरा तुम्हें बहन कहते, दोस्त कहते मुंह नहीं थकता था। और तुमने क्या किया मेरे साथ शफक? मुझे इतना बड़ा धोखा दिया। I just can't believe it। तुमने ये सब क्यों किया? तुम्हें अगर यही सब कुछ करना था तो कुर्बानी देने का इतना बड़ा ड्रामा क्यों किया तुमने? क्यों किया मुझे कन्विंस उसे शादी करने के लिए? I just can't believe this। और ये झूठ मूठ के रोने बंद करो। तुम्हें हमेशा से जहन ही चाहिए था ना? तो मिल गया तुम्हें जहन। मुबारक हो, कांग्रेचुलेशन। इश्क जलावे, इश्क बुझावे, इश्क ही सारा भेद रचावे, इश्क ही सारा भेद रचावे, इश्क ही आप खुदा।